हे फ्रेंड्स, मेरा नाम है ज़ुहेब और आज मैं आपको एक कंप्यूटर असेंबल करवाना सिखाऊंगा। जो सा भी कंप्यूटर हो बस मैं असेंबल करना सिखाऊंगा। मेरे पास पुराना है, ये 2 GB की 2 रैम्स हैं, ये प्रोसेसर है इंटेल का, और ये एक फ़ैन है जो प्रोसेसर के ऊपर लगता है, और ये हार्ड ड्राइव है, और ये कुछ केबल्स हैं वायर्स वगैरह, और ये एस एम पी एस है, और ये मदरबोर्ड है पुरानी जनरेशन का, लेकिन इतना भी पुराना नहीं है। लेकिन ये है कि इसमें आप GTA 5 भी खेल सकते हैं, बस इसमें एक प्रोसेसर अच्छा हो, ये थोड़ा पुराना प्रोसेसर है, और एक ग्राफिक कार्ड हो और थोड़ी सी रैम्स प्रोवाइड करूँगा मैं आपको। 4 GB की रैम्स हो, मतलब 8 GB होगी तो फुल, मतलब कि अच्छे रेजोल्यूशन और फुल अच्छे तरह से आप गेम खेल सकते हैं, उसका मज़ा ले सकते हैं। तो ये कि इसमें गेम्स जो चल सकती हैं वो प्रिंस ऑफ पर्शिया होगी, फॉरगॉटन सैंड्स होगी, ताकि रैम्स का बस उसमें होता है। चलिए भाई, सबसे पहले हम लोग एक पुराना मदरबोर्ड लगाते हैं। जो आपके पास नया हो तो आप नया भी लगा सकते हैं। ये एक मॉडल का छोटा केस है, इसको मैं थोड़ा सा साफ़ किया था, बहुत मिट्टी जम चुकी थी। मैंने सोचा कि थोड़ा सा इसको साफ़ कर देते हैं, ताकि इस पर बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। तो सबसे पहले हम लोग इसको यहाँ पे फिट करेंगे। सबसे पहले आपको डालने का तरीका मैं बताता हूँ। यार वीडियो नहीं बन रही, वीडियो कहाँ बनाऊँ मैं? 2 मिनट दोस्तों, मैं इधर पॉज कर दूँ इस वीडियो को ना। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको मदरबोर्ड फिट करना सिखाता हूँ। इसको आपने ध्यान से रखना है। आपने कुछ इस डायरेक्शन में अपने मदरबोर्ड फिट करना है, ताकि कोई चीज़ वगैरह ना डैमेज वगैरह हो। तो सबसे पहले आपने इधर से मदरबोर्ड डालना है इस तरह। तो फ्रेंड्स, तो ये फ़ैन की वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी, मदरबोर्ड फिट नहीं हो रहा था। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल फिट आ गया। बस ये थोड़े से स्क्रूज बेल करने हैं। ये मेरे दोस्त है, वो अपनी वीडियो बना रहा है। मैं मुमकिन है बनाना, बस इस सब कुछ की बनाना मुमकिन है बनाना यार, ठीक है ना। तो सबसे पहले अब हम ये थोड़ी सी स्क्रूज का फिट करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपने इससे ग्रिप उठाने के लिए इधर से वीडियो बनाओ, इधर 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 से अपने पेज लगाने हैं थोड़े से। इधर बनाओ। सबसे पहले ये जो पेज नहीं है आपने इधर ही लगे रखने हैं, ताकि अभी मुझे खुद प्रॉब्लम हुई है बड़ी ज़्यादा। ओके फ्रेंड्स, तो सबसे पहले ये पेज स्क्रूज के बाद में लगाऊंगा। दरअसल ना, बाकी पहले सबसे सारा असेंबल कर लेते हैं। सबसे पहले अब हम लगाएंगे SMPS। रुकिए, पहले सबसे इसको लगा, ताकि ये खराब वगैरह ना हो जाए, ताकि ये इसके साथ ही था। सबसे पहले फिर इसको ऐसे करके ऐसे बस फिट कर दीजिए, ताकि ये साथ ही का पहनेगा। ओके फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं ये यहाँ पे फिट हो गया है। इसको मैं ऑन करके भी दिखाऊंगा। ओके, ये देख सकते हैं। उसके बाद फिर SMPS लगाएंगे। ये बहुत वाइड वाला है, इसको हम लोग सीधे इधर से बनाओ, इधर से सीधे इस डायरेक्शन में लगाएंगे, ताकि टेलर वगैरह ना हो जाए, तो क्या की प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। सबसे पहले अब हम इसको अंदर डालेंगे। कुछ रखे हुए हैं, इधर से लगाओ। कभी मैग्नेट वाला वो होता ना, टेस्ट पेचकस, ज़्यादा अच्छा काम था। देखते हैं, मैं आपको एक बार ऑन करके भी दिखाऊंगा, ताकि ये ना कि आप कहीं के आए को असेंबलिंग करके दिखा दिया मैंने। ये इतना मुश्किल नहीं होता, देखने बस मुश्किल लगता है, लेकिन होता मुश्किल नहीं है। मुझे फर्स्ट टाइम मुश्किल लगा था, लेकिन सेकंड टाइम जब मैंने अब सेकंड टाइम खोल रहा हूँ ना, थोड़ा थोड़ा भूल रहा था, तो मैं सोचा ये ना कि ज़्यादा भूल रहा हूँ, तो उससे पहले पहले मैं इसको असेंबलिंग करके चेक कर लेता हूँ, ताकि ये ना कि याद हो। थोड़ा बहुत भूलते तो कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी
कर लूँगा, कोई दिक्कत है। बस इसमें 15 से 20 मिनट लगते हैं होने में ना, खुलने में मुझे कम से कम 15 मिनट लगे हैं। दोस्तों ये साइड से पेज आपने कसने हैं, तो पहले से मैं कस देता हूँ, उससे बात करता हूँ, जैसे तो अच्छे लगना। ये देखिए मैंने स्क्रूज अंदर कस दिए हैं, ताकि वीडियोस पे प्रॉब्लम आ रही थी, मतलब कि ये ऐसे इधर से नहीं हो रहे थे, तो इससे मैंने पहले वीडियो को पॉज करके कर दिया है। उसके बाद सबसे पहले हम लोग वायर्स एंड पे लगाएंगे, ये बात याद रखिएगा, वायर्स हमेशा एंड पे लगाएंगे ताकि वायर्स लगाने की प्रॉब्लम नहीं होती थी। अब इसको कसेंगे जो फैन का होता है, जिसकी वजह से कुछ इस तरह से ये किया है, कुछ इस तरह से है, कुछ इस तरह से नहीं, ये तो ऐसे आ जाए, ऐसे तो फिर मदरबोर्ड को थोड़ा सा इधर करते हैं, हो गया। फ्लैशलाइट ऑन करो, ये हो गया फिट। और सेकंड स्टेप है प्रोसेसर लगाना। हमेशा प्रोसेसर को इस इधर से नहीं लगाते हैं, हमेशा इस डायरेक्शन में लगाते हैं और रखते इस तरह से हैं, मतलब कि ये नीचे वगैरह ना, ताकि ये मतलब डैमेज वगैरह ना हो जाए। ये बहुत ज़्यादा मतलब चिप्स वगैरह है, खाने वाली चिप्स नहीं है चिप्स होती है, चिप्स को खोलेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो ये कुछ इस डायरेक्शन में जाएगा, हाँ इस डायरेक्शन में गया। अब मैं ये कर रहा हूँ ताकि बाद में चेंज भी हो सकता है, मतलब कि ना मैं चाहूँ तो इसको खोल के भी थोड़ी बहुत इसमें अपडेट भी इसको कर सकता हूँ। ये कुछ इस तरह से नहीं बैठ रहा, मतलब कि ये कहाँ पड़ा है, जैसे कि ये हाँ इस तरह। ये देखिए, ये इसकी वजह से आपको पता चलेगा, ये देखिए ये आपको छोटा सा दिख रहा होगा। तो इधर डाला, उसके बाद इसको बंद कर दिया, ऐसे करके खोला इसको इस जोर से टाइट करके ऐसे हो गया। ये प्रोसेसर फिक्स हो गया मदरबोर्ड के अंदर। सेकंड स्टेप है डैम लगाने का। ये तरीका होता है, ये खोले हुए हैं ये, ठीक है ना। सबसे पहले आपने इधर बनाओ मेरे दोस्त, ये देखिए आपको दिख रहे होंगे, ये बिल्कुल जैसे कि ये इस तरह को है ना, ये बना हुआ है, तो उसी तरह को रैम्प का फेस करना है। और उधर से फिर इसको इधर डाला और इधर से इसको ऐसे किया, और इसको यहाँ से दबाना है, यहाँ से और यहाँ से जोर से ऐसे किया, फिक्स हो गया। ओके फ्रेंड्स, ये फिक्स हो गया, पीछे हो जाओ, गेट लॉस्ट। और अब ये दूसरी रैम, जी जी सही हो गया, उसको भी इसी तरीके से लगाना है। ध्यान रखिएगा कि ना प्रॉब्लम ना हो, जैसे कि इधर ही पे लगाते हैं, ये चली गई। इधर फिर से लग रही है। ये भी लग गई रैम। ओके, और थर्ड स्टेप पे गर्मी कहना। उसके बाद फिर ये कुछ इस तरह को लगेगा, बिल्कुल ये फ़ैन है, इसको मैं खोल के तो फिलहाल नहीं दिखा सकता, ताकि इसमें बहुत ज़्यादा स्क्रूज वगैरह होते हैं, दिमाग ख़राब होता है, लेकिन इसमें फ़ैन निकलता है जो इसको हीट अप करने से बचाता है।
ये कहाँ से बात आ रही है? हे फ्रेंड्स, तो इसके आगे अब हम जोड़ेंगे वायर्स। आई मीन अब क्या जोड़े हम देखते हैं, कुछ खास सोच रहा हूँ मैं। चलो इसको ही देखते हैं कहाँ से जोड़े इसको। सॉरी फ्रेंड्स, वीडियो पॉज करने के लिए सबसे पहले हम इसको जोड़ेंगे ताकि इसकी वजह से ये फ़ैन लगेगा, कूलर फैन इसको कहते हैं, ताकि प्रोसेसर को गर्म होने से बचाए। लगे रहो लगे रहो, उसके बाद इधर भी लगे रहो लगे रहो। ये मैं सेकंड दफ़ा जोड़ रहा हूँ ताकि मुझे अभी भी इतना एक्सपीरियंस नहीं हुआ। अभी इनके इतने अच्छे नाम भी नहीं आते, लेकिन ये कि आते हैं नाम, इतने अच्छे नहीं आते। तो ये था शायद ऐसे को होकर हाँ या कूल हो गया, ऐसे ही था, याद आ गया मुझे। ये ऐसे की था, थोड़ा सा इसको टाइट करके लगा देते हैं। थोड़ा वीडियो थोड़ी मारे जाते हैं दोस्तों, ताकि ये मैं थोड़ा सा वीडियो लेट कर रहा हूँ, लेकिन खैर इसको सेमिंग भी तो करनी है ना। अभी भी हेल्प नहीं गया। ओहो ऐसी तो पसीतो से तमन्ना कहेंगे सीतो पसीतो। उसके बाद ये ध्यान रखिएगा, ये पहले सबसे ऐसे नहीं रखना, ये सबसे पहले ऐसे जाएगा, एक बार ऐसे जाकर उसके बाद ऐसे को, ऐसे लगने के बाद हम लोग ये वाली एक वायर है इसको सबसे पहले, ताकि मैं हमेशा भूल जाता हूँ, 2-3 बार मैं असेंबलिंग की थी तो तभी मैं भूल गया था। इसको सबसे पहले इधर लगा देते हैं, इसको उठाकर, ओके फ्रेंड्स, इसको उठाकर तो ये केबल का इसको लगाते हैं, इधर लगेगी, ये आपको दिख रहा होगा, ये इस पर लगती। ये कि मुझे नाम नहीं उनका पता, लेकिन ये कि मुझे असेंबलिंग सारी इसकी करनी आती है, ताकि मैं सेकंड दफ़ा कर रहा हूँ वीडियो पोस्टिंग के लिए। फ्रेंड ये देखिए, जैसे मैं आपको कह रहा था, ये मैंने इसको लगा दिया है। नेक्स्ट अब करेंगे हम, और क्या, ये तो एंड पे लग जाएगा, इसका तो कोई मसला नहीं है। ये तो आम चीज़ है, ये DVD रूम का होता है, ये बटन सबसे ख़ास मकसद है, इसको तरीका ये होता है, ये साथ ही लगा होता है। ये मैंने इसलिए बताया था CD रूम का, मतलब कि ना ये मदरबोर्ड पर अच्छी तरीके से फिट हो जाए, इसका ये तरीका होता है लगाने का। नीचे से डाला है इसको, ऐसे कर डाला, और उसके बाद इसको ऐसे किया, फिट हो जा, हाँ ऐसे करके इसको ऐसे कर दिया। ये फिट हो गया यहाँ से। ओके फ्रेंड्स, ये देखिए, ये बटन है, ये सीधा इसकी वायर अटैच होगी, जिसकी वजह से हम लोग खोलते हैं तो कंप्यूटर में ऑन हो, फिर प्रॉब्लम वगैरह होती है, तो इसको दबाएंगे स्पार्किंग वगैरह भी हो सकती है। तो ये जो 3 है इसको हम लोग इसके साथ लगाएंगे। इधर लिखा भी हुआ होता है, इधर से आप पढ़ भी सकते हैं, जिससे कि फिलहाल मुझे तो लिखा, लेकिन ये जो देखिए ये 3 डॉट्स वाली होती है, पॉइंट्स वाली, ये सेम टू सेम 3 पॉइंट्स में लगती है। इसको हल्का सा किया, ये हो गया। और नेक्स्ट स्टेप है ये SMPS को लगाना, इसको ऐसे करते हैं। उसके बाद फिर देख रहे हैं ये इतना मोटा संडा हैंग, इसको हम जोड़ेंगे इधर, ये आपको दिख होगा, इसको ऐसे कर प्लग कर सकते हैं। ये भी हो गया। अब एक ये वायर रह गई है, ये थी किधर खाएंगे इधर पोस्टर का तो नहीं हो यार, इसमें से शायद ये लगती थी, इसको चेक करते हैं कहाँ पर है। हे फ्रेंड्स, इसकी थोड़ी सी वायर में कन्फ्यूजन हो रही है, तो पहले सबसे हम लोग ये जो इसका फैन है इसको जोड़ देते हैं, वरना तक ये भूल के तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसको ये इधर जुड़ेगा, ये दिख रहा होगा आपको, इधर से जाकर। तो फ्रेंड्स, एक ये वायर है, ये जा रही है पावर सप्लाई के लिए।
तो ये जो है ये लगेगी, ये दिख रहा होगा आपको, सेम डॉट्स बने हुए हैं। आप इनको दिखा करें कि ये कहाँ पे मैच हो रहे हैं, इनके नाम अगर कुछ और नहीं दिखा करें, बस कहाँ मैच हो रहे हैं। मैं तो जहाँ पे मैच होता है वहाँ पे लगा देता हूँ, बस नाम मुझे सबके आते हैं, जैसे कि SMPS, हार्ड ड्राइव एंड केस, कूलर फैन, नीचे इसके प्रोसेसर होता है, इसका मदरबोर्ड, रैम्स एंड और क्या है, ग्राफिक कार्ड्स होते हैं, और तो कुछ भी नहीं होता। और इसको, हाँ इसको तो इधर जोड़े ना, बातों के चक्कर में ये भूल देता हूँ। हे फ्रेंड्स, ये मैंने इसको इधर जोड़ दिया, और ये जो है इसको हम इधर जोड़ेंगे ऐसे कर कर, ये भी जुड़ गया। और कुछ ये तो रह गई है, रहेगी और एक रह गई, ये तो उसके साथ लगेगी, हार्ड ड्राइव के साथ, ये भी हार्ड ड्राइव के साथ लगती है। और ये जो केबल है वो, ये जो हार्ड ड्राइव है इसको पर सबसे हम फिट कर लेते हैं, जैसे कि इसको नीचे रख देते हैं, इसको उठा के इधर रखा। ओके फ्रेंड्स, और ये जो है इसको हम लोग सेम टू सेम, ये देखिए ये बना भी हुआ है, इधर दबाया, इसको ऐसे पुश किया और ऐसे करके ये लग गया। सबसे पहले इसकी वायर्स लगाते हैं, ये मैं आपको लगाने का तरीका बताया है। सबसे पहले इधर वायर्स लगेंगी, वो तो जो मैंने आपको भी दिखाई थी, ये तो आपको दिख रही होंगी, ये और एक ये। एक और बात, एक ये जो ये वाली वायर है ना, ये सिर्फ इधर लगेगी, इधर ये देखिए वायर थी मैंने इधर लगा दी है। और उसके बाद ये वाली है, इसको भी ये वाली वायर को ही लगाते हैं। हे फ्रेंड्स, एक ये जो ये वाली वायर है ना, इसको मैं थोड़ी देर उतार के ऐसे ही कर देता हूँ ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ आए। तो ये वाली वायर हम लगाने जा रहे हैं इस वाइट वाले के अंदर, ताकि सबसे डाटा स्टोर वगैरह कर सके, मतलब कि ये हार्ड ड्राइव। तो हम लोग इसको भी इसके अंदर लगा देते हैं। ये देखिए फिक्स हो गया है। अब इसका तो कुछ काम नहीं है, बस एक ये बच गई है, इसको याद आ रहा है, ये आ रही है, हाँ ये तो CD रोम के साथ लगती थी। एक और भी वायर होती है, ये भी CD रोम के साथ लगती है। इसका आपको कोई फ़ायदा नहीं है, CD रोम ना ही लगाएं तो अच्छा है, लेकिन अगर आपको दिल करता है तो लगा लें। लेकिन मैं तो ऑनलाइन गेम्स डाउनलोड करता हूँ, मतलब कि वो ही ज़्यादा बेटर रहता है। तो आज का ये था तरीका असेंबलिंग करने का। टाइम लगा काफ़ी ज़्यादा, लेकिन ये हुआ कि असेंबलिंग अच्छे तरीके से होगी माशाल्लाह। बस अब मिलते हैं अगली कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियोस में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। क्योंकि मैं अभी अल्लाह हाफिज़ नहीं करता, आप ये सोचेंगे मैं तो ऑन करके दिखाया ही नहीं। ओके फ्रेंड्स, ये देखिए अब ये पूरा असेंबल हो चुका है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया था। ये देखिए यहाँ पर ये ग्राफिक कार्ड के लिए लगा हुआ होता है। अभी मेरे पास ग्राफिक कार्ड नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह अब मैंने बहुत जल्द लेना है ग्राफिक कार्ड। 4P GTX 760 ऐसे इससे ऑनवर्ड और भी हो सकती हैं, लेकिन अब बस अब इसको ऑन करके दिखाता हूँ। लेकिन उसके जब तक के लिए मैं थोड़ी सी स्क्रूज वगैरह लगा दूँ। ये तो लगा हुआ है, लेकिन ये तो लगा दूँ। जैसे कि मैंने इसको असेंबल कर दिया, इसको बंद भी कर दिया, तो ये बैटरियाँ लगा दी हैं। तो अब इसको चला के देखते हैं, पीछे जा। ये ऑन हो ना, स्टार्ट तो हो गया है। हम LCD ऑन करके देखते हैं। ये LCD भी ऑन हो गई है। तो ये देखिए हो गया ऑन, गुड हो गया। अब देख सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही। ओके फाइन हो गया। उसके बाद ये देखिए कंप्यूटर में ऑन हो गया है, मोबाइल को, और इसमें थोड़ी सी वायर्स फिक्स करके देखते हैं। जैसे कि एक इधर कीबोर्ड की लगा दी, वेयर इज द माउस, वेयर इज दिस वन, इसको भी मैंने उठा
दिखाया इधर से इसको भी मैंने बीच में लगाती, चीज़ें ऑन हो गई हैं। ये देखिए ये अब ऑन भी होना शुरू हो गया, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई, मतलब कि मैंने असेंबल बिल्कुल अच्छे तरीके से किया है। ये देखिए लाइट से कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, फ़ैन भी चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही। बस ये केस जो थोड़ा सा पुराना है, लेकिन मैं इसमें चाहूँ तो GTA 5 रन से कर सकता हूँ, लेकिन मेरे पास 4 GB रैम है। बस मुझे 4 GB रैम और चाहिए, ओके, और बस मुझे रैम चाहिए और ग्राफिक कार्ड चाहिए और मेरी ये गेम रन हो जाएगी। बस मैं थोड़ी सी, ये देखिए अब ऑन भी हो जाता है। ये देखिए ये सेम वैसे ही ओपन हो गया जैसे कि मैंने काफ़ी दिन पहले यूज़ करता रहा हूँ, मतलब कि काफ़ी महीने साल हो गए हैं। बस आज के लिए इतनी काफ़ी। अल्लाह।